जय श्री राम, जय गौ माता। दोस्तों आज है हमारा 5वां दिन और हम गाय माता का ट्रीटमेंट चला रहे हैं। गाय माता के पैर में आप देख सकते हो कितना काफी सुधार है, काफी ड्राई हो चुका है घाव। और भैया हम पूरे अपनी मेहनत करने के बाद देखते हैं इसका क्या रिजल्ट आता है। और मुझे पूरी उम्मीद है बहुत जल्दी माता ठीक हो जाएगी और अपने पैरों पर चलेगी। अभी तो माता उठ भी नहीं पा रही। और भैया गाय की सेवा करना ही हमारा सबसे बड़ा धर्म, क्योंकि गाय हमारी माता है। ये हमें दूध देती है और प्यार भी। गाय की सेवा करना ही सबसे बड़ा धर्म है। ये हमारे जीवन को समृद्ध बनाती है। उनकी सेवा हमारा कर्तव्य है। गाय की सेवा आध्यात्मिक बनाती है। सभी भगवान से प्रार्थना करें कि गाय माता जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और अपने पैरों पर चलने लगें। सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। भाइयों सपोर्ट बनाए रखो। जय श्री राम, जय गौ माता।